السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم دینی بھائیو، بزرگوں، نوجوان ساتھیو، عزیز بچوں اور پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اربعین نبوی کی شرح کا یہ سلسلہ چل رہا ہے. پچھلے دروس میں دو حدیث کی شرح ہم نے اور آپ نے سنی، اور آج حدیث نمبر 3 یعنی اربعین نووی جو کتاب ہے اس کی حدیث نمبر 3 یا مراب سنیں گے، پڑھیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. حدیث اس طرح سے ہے: عن ابی عبد الرحمن عبد اللہ بن عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہما قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول بنی الاسلام على 5: شہادۃ اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وحج البین وصوم رمضان. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں عبداللہ، ان کے بیٹے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں عبداللہ، جو مشہور ہیں عبداللہ بن عمر. یہ کہتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، یہ سن رہے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، کچھ بتا رہے تھے. کیا بتا رہے تھے؟ بنی الاسلام علی 5، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ 5 چیزوں پر ہے. پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گنتی بتائی، اسلام یہ ٹکا ہوا ہے کتنی چیزوں پر؟ 5 چیزوں پر. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اسلوب تھا اور پڑھانے کا ایک بہترین طریقہ تھا کہ کوئی چیز دماغ میں کیسے بٹھائی جائے. تو اللہ کے نبی کبھی اشارے کا استعمال کرتے تھے، کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے بورڈ کا استعمال کرتے ہیں نا، اس طرح کوئی ڈرائنگ وغیرہ بنا کر کے اس کے ذریعے سمجھاتے تھے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ صراط مستقیم ہے، ایک لکیر پانی کہ یہ کیا ہے نا، صراط مستقیم ہے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے ادھر دائیں بائیں اس کی دوسری لکیریں پار کر کے یہ بتایا کہ یہ کیا ہے، یہ صراط مستقیم سے ہٹی ہوئی دوسری راہیں ہیں. تو اللہ کے نبی کا طریقۂ تدریس تھا، پڑھانے کا ایک انداز تھا، سکھانے کا ایک انداز تھا، بہت پیارا انداز تھا. جو لوگ ٹیچر ہیں پڑھاتے ہیں انہیں ان چیزوں کو کاپی کرنا چاہیے کہ کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لکیر پار کر بورڈ وغیرہ کا استعمال کرنے کی دلیل ملتی اس میں کہ ہم بورڈ وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں پڑھاتے بائک پر. ایسے ہی کتنی کئی حدیث ہم نے سنی کہ اس طرح سے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں، 7 قسم کے لوگ ایسے ہیں. ایسے سنی نا حدیث، 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کی داری پر اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے دیکھے گا بھی نہیں، 7 قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ سایہ نصیب فرمائے گا. تو یہ گنتیاں کیا ہیں؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھاتے وقت، سکھاتے وقت اس کا استعمال کرتے تھے تاکہ وہ چیزیں آسانی سے یاد کرائی جا سکے، یاد ہو جائے آدمی کو. تو اللہ کے نبی نے کہا اسلام کی بنیاد کتنی چیزوں پر ہے؟ 5 چیزوں. اب ہمیں یاد کر لینا چاہیے کہ 5 چیزیں کیا ہیں. نمبر 1 فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کہ گواہی دو اس بات کی اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول، اس بات کی گواہی دینا دل میں یقین ہو اور زبان سے اس کی گواہی دی جائے.
इस हवाले से पहले दर्स में दूसरे दर्स में तफसील से बात आ चुकी है जहाँ हमने अरकान इस्लाम पढ़ा, इसलिए इसकी तफसील में जाने का ये मौका मुनासिब नहीं है। अलबत्ता इसका एक फ़ायदा आप लोगों से पूछूंगा कि जब बंदा ये कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कलमे की गवाही देता है अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो इसके बहुत सारे फ़ायदे बताए गए। इतने सारे हम लोग यहाँ मौजूद हैं, कोई एक इसका दो फ़ायदा बताए, इस कलमे के इकरार का दो फ़ायदा बताए, कोई भी बताए। ये सब हमें याद रखना चाहिए। हम कलमा जब पढ़ते हैं तो उसके ताल्लुक से फजीलतें हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में इसकी भी फजीलत बताई गई है, तो हमें याद रहना चाहिए। उबैदा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं समीअतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना मन शहीद अल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि जो आदमी इस बात की गवाही दे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, जो कोई भी गवाही देता है उसका फ़ायदा क्या होता है? फरमाया हर्रमल्लाहु अलैहिन्ना, उस पर आग को हराम कर, जहन्नम उस पर हराम, किस पर? जो कलमे की गवाही देता है, कलमे का तकाज़ा अदा करता है। पहला फ़ायदा क्या है? जहन्नम उस पर हराम। दूसरी हदीस देखें, सही मुस्लिम की रवायत है, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, कहते हैं मन मात व हुवा यअलम अन ला इलाहा इल्लल्लाह, कि जो आदमी वफात पा जाए इस हाल में कि उसे इस बात का इल्म हो, इल्म से मुराद दिल में यकीन हो और आदमी को इस पर पक्का ईमान हो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं है, दखला जन्नत, कहाँ दाखिल होगा? जन्नत, जन्नत में। तो ऐसे ही और नहीं कई हदीसें कलमे की गवाही का दो फ़ायदा याद रखते हैं, नंबर एक जहन्नम हराम हो जाती, अगर कमा हक़ा हूँ हम कलमे का जैसा हक है हमने अदा कर दिया और अब उसी के पाबंद हैं, हमें वैसे भी कोशिश करनी चाहिए, जहन्नम हराम और जन्नत हमारा ठिकाना होगा। इसी को अल्लाह ताला ने फरमाया फमन ज़ुहज़िहा अनिल नार व उदखिला जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कि जो जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में उसको दाखिला मिल गया फ़क़द फ़ाज़, वो क्या हो गया? हमें कामयाब, तो हमें तो कामयाबी ही का रुतबा है ना, हमें तो इसी बात का पाबंद किया गया कि इस्लाम को फॉलो करें और कामयाब हो जाए। दीनी बाजू उस हदीस में दूसरी चीज़ जो है वह सलात कायम करना, इस हवाले से भी बड़ी तफसील से बात हुई, आज हमें ज़्यादा तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं है। नमाज पढ़ने का कोई तीन फ़ायदा बता दें, मैंने जब इस हदीस को पढ़ा था तो कई फ़ायदे बताए थे नमाज पढ़ने के फायदे, और तो इसे उतरे रहते हैं, कोई तीन फ़ायदा बताएं नमाज पढ़ने का फ़ायदा। हम नमाज पढ़ते हैं ना, उसका फ़ायदा भी हमें समझना चाहें, कोई भी बोल जी जी हाँ, एक हद तो ये इन सलात तन्हा अनिल फहशा की वल मुनकर, कि सलात अगर आदमी वैसे ही करता जैसे करना चाहिए, नमाज का फ़ायदा क्या होता है? बेहयाई के जो काम है, बेशर्मी के जो काम है, मुनकर और मुनाह का जो काम है, ये नमाज हमें उससे बचाती है, सेफ्टी का काम है। अगर हम वैसे ही नमाज पढ़ गए तो इससे बड़ी मदद मिलती है, गुनाहों से बचने में बहुत मदद मिलती है, एक फ़ायदा ये हो गया। और फ़ायदा जी हाँ, नमाज का क्या फ़ायदा है कि जो इसके बीच में जो गुनाह होते रहते हैं, एक नमाज से दूसरे नमाज के दरमियान कहते हैं बशर है इंसान है, नमाज बहुत मुआविक है कि हम गुनाह से बचे, लेकिन फिर भी कसम नहीं खाई जा सकती, लफ्जिश हो सकती, भूल चूक हो सकती है, तो नमाज से फ़ायदा क्या है? फिर उससे मिट जाए। आप जोर पढ़ करके गए और जोर और असर के दरमियान हमसे कुछ गलती हो गई, तो जब हम असर के बाद सीखने आएंगे नमाज अदा कर लेंगे तो वो गुनाह माफ हो, एक फ़ायदा ये। पहला फ़ायदा कि गुनाह से बचाती है, और अगर हो जाए
तो उसको मिटा दे। और कोई फायदा बताए? तो पंजाब से नमाज ने टाइम इसके लिए जन्नत, नमाज की पाबंदी पर जन्नत। और उनके फायदा एक बहुत बड़ा फायदा बताओ जिसके लिए हम और आप सब परेशान भी रहे। वक्त अहलक बिस्सलात में आयत करता हूँ, और जब मैंने ये बताया है तो तफसील से बताया, आप लोग आयत सुन कर भी याद रखने की कोशिश करें। वक्त अहलक बिस्सलात वस्तमी अलैहा ला नसअलु रिज़्क़ा नहनु नरज़ुक़ुक। इस आयत की रोशनी में क्या बात बता रही है जी? माल बढ़ता है, नमाज की पाबंदी का फायदा क्या है? माल बढ़ता है, जॉब करते हैं तो जरिया पैदा हो जाएगा, वहाँ इनकम बढ़ जाएगी, तिजारत करते हैं वहाँ इनकम बढ़ जाएगी, माल मालदार बनना है तो भी नमाज की पाबंदी से फ़ायदा यही हासिल होता है। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन ने यही बात की थी कि अल्लाह ने क्या कहा, नमाज का हुक्म दिया और उसके बाद कहा कि हम तुमसे मांगते नहीं हैं बल्कि हम तुम्हें देते हैं, नहनु नरज़ुक़ुका, हम तुम्हें रोज़ी देते हैं। ठीक है, इस नमाज के बाद इसके हुक्म का मतलब, नमाज के बाद इसके जिक्र का क्या मतलब कि नमाज रोज़ी में इजाफे का एक सबब है। लेकिन इतने सारे लोगों को शैतान में ऐसा बुरा कर रखा है कि उन्हें ये लगता है कि नमाज अगर पढ़ना शुरू कर दूँ तो मैं तो नमाज में लग रहा था तो दुनिया कैसे कमाऊँगा, माल कैसे कमाऊँगा, ये बात इनके जहन बिठा दी। एक तरफ कुरान कह रहा है कि नमाज की पाबंदी के रोज़ी में इजाफा होगा, माल पे बढ़ोतरी होगी, लेकिन शैतान की बात कि आप में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ऐसा सोचते हैं कि अगर मैं दीनदार बन जाऊँगा मैं तो मौज रखने मस्जिद जाना पड़ेगा तो दुनिया कमाने में गफलत हो जाएगी और दुनिया में उतना वक्त दे नहीं पाऊँगा, मसरूफ हो जाऊँगा अगर नमाज रोज़े में तो फिर दुनिया कैसे कमा पाऊँगा। यानी अपनी तरक्की की राह में इबादतों को रुकावट समझते हैं, इसलिए मैं पुरुषों की बात नहीं करते, तो ये लगता है कि जम करने की ज़रूरत है। तो देखिए भाई, इसमें अरकान इस्लाम में जो दूसरी चीज़ बनाई थी वह इकामिस सला, तीसरी चीज़ को वह ईता ज़का, ज़कात अदा करना, ज़कात से मुतालिक की तफसील की बात आ चुकी है। और यहाँ भी मैं चाहूँगा कोई दो फायदा कोई बताए, ज़कात अदा करने का दो फायदा। जी जी, उम्र दराज होती है, सदका खैरात का एक फ़ायदा क्या है? उम्र में अल्लाह ताला बरकत देता है, माँ उम्र उम्र में बढ़ोतरी करता हो, हाँ माल नहीं बढ़ता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के बात कही, सदका देने से माल बिकता नहीं। अल्लाह के रसूल वैसे भी सच्चे हैं, सच्ची बात ही बताते हैं, लेकिन ये बात बताने से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई उसकी ताकीद के लिए कि वल्लाहि मा कसम सदक़ा, कि अल्लाह ने कसम यमल्लज़ी बिनफ्सी बियदिही, जो भी अल्फाज है कि अल्लाह की कसम है सदका से माल में कमी नहीं होती। और दूसरी दलील मौजूद है जिससे पता चलता है कि सदका करने से माल में इजाफा होता है। एक और किसी ने बताया कि माल पे पाप होता है, माल क्या होता है? पाप चलता है। एक फ़ायदा ये भी है सदका सदा अदा करने का कि बलाएँ टलती हैं, मुसीबतें टलती हैं। आदमी देखे हमारे घर में हमारा बच्चा बीमार हो जाए, बीवी बीमार हो जाए, वालदेन जैसे माँ बाप में से कोई बीमार हो जाए, भाई बीमार हो जाए, तो एनी हाउ फैली से भी करके हम 10, 20, 25, 50 हज़ार 60 हज़ार 1 लाख 1.5 लाख कुछ भी हमें इंतजाम करना हम करते ही करते। लेकिन ये जज्बा रख करके कि मैं महीने में 5,000, 10,000 इस नीयत से खर्च करूँ कि ना जाने कैसी कैसी मुसीबतें आती रहती हैं, मुसीबतें टलती रहें, मुसीबतें टलती रहें, किसी दूसरे को जरूर परेशानी नहीं मिलता उसमें मदद कर दूँ, ये तो थे कि परेशानी से अल्लाह मुझे बचा ले। ये इतना बड़ा हमारा दिन हो जाए ना तो बहुत सारी मुसीबतों से वैसे ही बच रहे। सदका बराबर टालता है जी। इस हदीस में चौथी चीज़ जो है इससे मुतालिक बात होगी वह हज बैन, हज हज करने का क्या फ़ायदा है इसका भी दो बता दें, हज करने का दो फ़ायदा बता दें जी। हज मबरूर का फ़ायदा क्या है? जैसे इस दुनिया में एक बच्चा आता है उसमें कोई गुनाह नहीं होता, ऐसे सारे गुनाह
माफ और हज मकबूल का कोई बदला नहीं सिवाय जन्नत के, ने गुनाह माफ हो जन्नत। और क्या फ़ायदा है जब पढ़ाए गए थे, दो फायदे एक हदीस के हवाले से बताए गए थे हज करने के, दो फायदे। एक फ़ायदा तो वही है जो हमने बताया कि जैसे लोहार की भट्टी को लोहा तपाया जाता है ना, तो लोहा जब तक गर्म कर दिया जाता है तो उसमें जो मैल के जेल रहते हैं छट जाते हैं, वो साइड साइड हो जाते हैं मैल के जेल से, और बिल्कुल जो असली असली जो लोहा रहा है वो बिल्कुल निकल के खिल जाता है, बड़ी आसानी से कचरा साइड किया जा सकता है। ऐसे ही हज करने से हमारे मुला बिल्कुल साफ हो जाते हैं और माल में इजाफा होता है, माल में इजाफा। हज उम्रा करने से भी मालदार आती है, मालदारी आती है। देखिए नमाज में मालदारी आती है, ज़कात में मालदारी आती है, हज करने में इबादतों में उससे मालदारी आती है। नहीं कितने कितने देखे दुनिया में कितनी गुमराही मान रहे थे, बहुत सारे लोग इबादतों से यही सोच के दूर रहते हैं कि अगर हमारे हमारी दुनिया घट जाए। और अभी आवा के दलीलों की रोशनी में सही हदीस इस हवाले से मौजूद है, नमाज पर रिस्क में इजाफे का वादा है, ज़कात की अदायगी में रिस्क में इजाफे का वादा है, हज की अदायगी में रिस्क में इजाफे का वादा है, और आदमी इस बात को नहीं मानता, यानी अमली तौर पर इससे घबराता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान सदका जो है दलील है, क्या हुआ दलील उसके ईमान की दलील है। एक आदमी सदका खैरात करता है ना तो दलील इस बात की कि उसके यहाँ ईमान है, क्यों उसको यकीन है कि फिर मेरा रब फिर से देगा, तभी वो खर्च ही कर रहा है। जिसके यहाँ ये यकीन नहीं है तो नहीं खर्च कर पाएगा, जिसका ईमान कमज़ोर है या ना के बराबर वो निकाल ही नहीं पाएगा, खर्च ही नहीं कर पाएगा, वो तो ये सोचेगा मेरा घर जाया है। और अगर आदमी खर्च कर रहा तो ये दलील इस बात की कि उसका ईमान है, उसके अंदर उसको ये बिलीव यकीन है कि अल्लाह ताला फिर मुझे अता करेगा। दीनी बाजी ये हज से मुतालिक बात हो गई। आखिरी बात इस हदीस में जो है वो क्या है, सौम रमज़ान, रमज़ान का रोज़ा रखना। तो रोज़े के भी बहुत सारे फायदे बताए गए थे, कोई दो फायदा बताए रोज़े का, दो फायदा जी हाँ। एक तो ये जो कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कुतिब अलैहिस्सियाम कमा कुतिब अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, परहेजगार बनो, परहेजगार बनो। तो मुत्तकी बनना मतलब हमारे अंदर नेक क्वालिटी डेवलप्ड हो जाएगी कि गुनाहों से बचने लगेंगे और नेकियों की काम में लगे रहेंगे, ये क्वालिटी हमारे अंदर पैदा करने में रोज़ा बहुत प्रभावी है। रोज़ा आती रखा करें अगर अल्लाह की रजा के लिए, तो उससे हमारे अंदर ये क्वालिटी बढ़ती है कि गुनाहों से बचना आसान हो जाता है और नेकी के काम में बढ़ना आसान हो जाता है। एक फायदा तो ये है। दूसरा जी हाँ, रोज़े का फायदा क्या है कि रोज़े का बदला अल्लाह, और अल्लाह हर नेकी का बदला अल्लाह ताला ही देगा, कोई और देगा। लेकिन इस चीज़ को अल्लाह ताला ने ऐसे क्यों बयान किया कि बंदा रोज़ा मेरे लिए रखता है मैं उसका हाथ रखूँगा, इसमें रियाकारी नहीं हो सकती, इसमें दिखावा नहीं हो सकता। हकीकत में आके रोज़ा रखेगा तो ही रोज़ा रखे। और बहुत मौके मिलते हैं कि आदमी रोज़ा तोड़ दे लेकिन फिर भी वो रोज़ा नहीं तोड़ पाता, जब चाय पानी पी ले, आदमी घर के अंदर है प्यास लगी है फिर अंदर से बोतल निकाला गिलास में उगाला पानी चाहे तो पी लें, लेकिन क्यों नहीं पीता है, अल्लाह की रजा। ये तकवा यहाँ से आदमी का तकवा पैदा होता है, अल्लाह की रजा चाहने का जज्बा पैदा होता है, अल्लाह को खुश करने का जज्बा पैदा होता है। बैर कहने भाइयों ये हदीस नंबर 30 से मुतालिक कुछ ज़रूरी बातें थी, इसी के ज़रिए पिछले दर्स का यह आदा भी हो गया है, अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने को तौफीक अता फरमाए। चौथी हदीस अरबाईन नबी की है, अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, कहते हैं حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, حدثنا का मतलब हमें खबर दी, हमें बताया है। وهو الصادق المصدوق और वो صادق है और مصدوق है, अल्लाह के रसूल صادق है और مصدوق है। صادق का मतलब है सच बोलने वाला, और मसदूक का मतलब मसदूक जिससे सच्ची बात बताएगा,
उसको कहेंगे मसलूब। यानी ये कह रहे हैं कि जो अल्लाह के रसूल हैं ये जो बात बता रहे हैं उसमें सच्चे हैं, और जो खबर एक तक पहुंची है वो खबर भी सच्ची है। कभी कभी एक सच्चा आदमी भी एक गलत बात बयान कर सकता है, होता क्यों नहीं होगा। आप सच्चे थे और आपको आकर के किसी ने कोई बात बता दी, आपने उस पर यकीन कर लिया, आपने आगे बता दी, दूसरे को बता दिया, बाद में पता चला कि वो आदमी उसको सही इल्म नहीं था, उसने आपको जो खबर दी वो खबर गलत थी, तो आदमी को शर्मिंदगी हुई थी, नहीं होती थी। इसकी बात में आकर के मेरे वहाँ भगवान अल्लाह के रसूल है ना, आप कोई खतरा नहीं है, ये अल्लाह के रसूल है इसलिए ये खतरा नहीं है। जिब्रील अलैहिस्सलाम की जो जो खबर लेकर आए थे सारी खबरें सच्ची हैं, आपको सच्ची बात ही बताई जा रहा है, गलत बात नहीं बताई जा रही। जिब्रील अमीन है, क्या है, अमानतदार, अल्लाह ताला के लिए प्रूफ देकर के भेजता है, बेदेखो कोई जाकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताते हैं, देखो सच्ची खबर है। अब बता रहे खबर है, ये तो एक तमीज होगी। अब आगे से खबर सुने और उस खबर के बारे में सोचे, فرمایا ان اعادكم يجمع خلقه في بطن امه 40 يوما نطفه، कि जब तुम्हें किसी किसी की तकलीफ होती, किसी को पैदा किया जाए तो उस पर तरीका क्या होगा, बताया कि उसके माँ के बतन में, उसकी माँ के पेट में वो 40 दिन तक नुतफा की शक्ल में रहता है। कितने दिन तक, 40 दिन तक वो मनी का कतरा पड़ता है। हम सब की पैदाइश ऐसे ही हुई है, सब की पैदाइश 40 दिन तक मनी का कतरा, ये सही बात नहीं गलत बात है, सही बात है, कैसे कह सकते हैं। हाँ ये देख शुरू में बात आई थी ना, सादिक है और बस दो कर, कोई डॉक्टर कोई यानी मेडिकल का कोई स्टूडेंट कोई और दावा करे, कुछ और कहने लगे, कहीं 50 दिन होता है, कहीं 30 दिन होता, कहीं 20 दिन हो, मारे के हम नहीं मारे, क्यों, ये खबर हमें किसने बताई, अल्लाह ने सुन सल, ये हदीस में बात आ गई तो गच्चे इसका ताल्लुक मेडिकल से है, या ये कहिए कि इसका ताल्लुक जो लोग इसके जाबनार होते हैं उनसे है, लेकिन चूंकि हदीस में बात आ गई इसलिए हम उनकी बात नहीं माने, वो इसके अगेंस्ट बोले हमने बात, हाँ वो समझा बताए, क्योंकि बहुत सारी बातों पर हमें मानना होता है, उनकी मशवरे राय की हम कदर कर रहे हैं, लेकिन जो चीज़ तय हो गई अल्लाह के रसूल के ज़बान में उसमें अब गुंजाइश नहीं हो रही, और अगर कोई इसका इनकार करता है तो इसके इनकार करने की वजह से हम शंद में भी नहीं पड़ेंगे। मान लो कहीं लोग बहुत मारूफ मशहूर बहुत फेमस डॉक्टर ये कह दें कि नहीं 40 दिन नहीं रहता है, 2 हफ्ते रहता है, ये कह दें कि 5 हफ्ते रहता है, तो हम उसको झुटलाएंगे कि इसको झुटलाएगा, नहीं होगी मिलता उसी को झुटलाएगा, गर्चे वो भी सच्चा हो, गर्चे वो सच्चा आदमी ही क्यों ना, लेकिन उसको जो नॉलेज मिली उस नॉलेज में झूठा हुआ है। अल्लाह के नबी की मुंह में क्या साबित है और मस्तूक है, जो बता रहे बताने वाला भी सच्चा, और आपको जो खबर मिली गई मिली आपसे जो बताया गया खबर भी सच्ची खबर है। तो बताया कि 40 दिन तक नुतफा ثم يكون علقة مثل ذلك، उसके बाद 40 दिन तक वो जमा हुआ खून होता है, खून की शक्ल, कितने दिन तक, 40 दिन, 40 दिन तक, फिर उसके बाद ثم يكون نطفة مثل ذلك، फिर 40 दिन तक वो गोश्त की एक बोटी बन जाता है। हम सब ऐसे ही पैदा किए गए हैं, माँ के पेट में क्या हो रहा है हमें नज़र में आता है नहीं आता, लेकिन हदीस हमें बताती है कि ऐसा ऐसा होता है। फिर फिर उसके बाद उसकी जानिब फरिश्ता भेजा जाता है, यू सलू इलैहिल मलक, मलक के मैंने फरिश्ता, फरिश्ता भेजा जाता है। अच्छा भेजता कौन, कौन भेजता, अल्लाह ताला भेजता, फरिश्ते अपनी मर्जी से कहीं नहीं आते जाते, कौन भेजता है, अल्लाह ताला भेजता है। फयनफुखु फीहि रूह, फिर वो फरिश्ता जो भेजा गया है वो उस जिस्म के अंदर रूह घूमता है, क्या करता है, रूह घूमता है, अल्लाह के हुक्म से ही जिस्म के अंदर रूह आती है। वही कलिमात,
और चार बातों का उसे हुक्म दिया जाता है। किसको किसको हुक्म दिया है? उस फरिश्ते को जिसको अल्लाह ताला ने भेजा है ना, उसको चार चीज़ों का अल्लाह ताला हुक्म देता है। क्या क्या देखें? बिकत बेरिज़्क़ी, उसकी रोज़ी लिखने का हुक्म दिया है, जो पैदा जो माँ के पेट में है उसकी रोज़ी लिख दो, उसकी रोज़ी लिख दो। नहीं, अभी हमारे जिस्म में रूह डाली गई है और हमारी रोज़ी हमें ज़िंदगी भर कितना मिला अल्लाह ताला ने लिखवा दिया, सिर्फ रोज़ी के ताल्लुक से पेट नहीं, बेफिक्र रहना है, संजीदा रहो, जो हलाल के साथ काम कर सकते हो, जो चीज़ें जायज़ हैं करते हो, लेकिन बेफिक्र रहो। अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में भेजने से पहले ही हमारी रोज़ी लिखवा दी। वो जिनके ईमान नहीं, जिनको अल्लाह अल्लाह की ज़ात पर यकीन नहीं, जो ईमान से महरूम है, इनकी सोच उनकी फिक्र अलग होती है। हम इस्लाम वाले हैं, हम ईमान वाले हैं, हमारी फिक्र में उनकी फिक्र में ज़मीन आसमान का फर्क है, बल्कि कोई मुआवजा ही नहीं। हम वो सुकून से रहते हैं कि मेरे घर में पति उस दुनिया में भेजा, जिस दिन मेरे जिस तुम्हें रूप डाली उसी दिन मेरे घर में लिखवा के उसको रोज़ी कितनी मिली, उसको रोज़ी कितनी मिली। हक हलाल के साथ आदमी जो काम करे लगा रहे, रोज़ी जब जैसे लिखी है अल्लाह ताला अता करेगा। इससे मुताल्लिक कुछ सवाल भी किए जा सकते हैं कि अगर रोज़ी उसी दिन लिख दी गई तो फिर क्या मतलब इसका कि बाद में रोज़ी बढ़ जाती है, माल पे इजाफा हो जाता है? वैसे ही लिखी गई, वैसे ही लिखी गई, ये इतनी रोज़ी है और अगर ये काम ये कर ले तो इसमें इतना इजाफा होगा, ये इसकी रोज़ी है, लेकिन अगर ये काम करेगा तो उन्हें घटा दिया जाएगा। जैसे गुनाह है ना, गुनाह का बुरा असर असर क्या है? इन्नल अब्द लयुक्रम रिज़्क बिज़ब्र युसीबुहु, कि कभी कभी बंदे को रोज़ी मिलने वाली होती है लेकिन वो गुनाह कर बैठता जिसकी वजह से उसे महरूम कर दिया जाता है, महरूम कर दिया जाता है, कमाई होने वाले क्या 10,000 खास कमाने वाले हैं, लेकिन क्योंकि गुनाह की वजह से महरूम कर दिया। वह अजल ही, और क्या लिखा जाता है? अजल, उसकी मुद्दत, ये रूह जिस्म में डाली गई और कब निकाली जा रही है, वो मुद्दत भी उसी दिन लिखवा दिया है, इतने दिन तक इसके अंदर रहना है। वह आमदनी, उसके आमाल, वो क्या करेगा, वो क्या करेगा, वो भी इस पर लिखवा दिया जाता है। क्या अगला साल बहकने का या सुबह में पड़ने का अंदेशा है? इसलिए बात क्लियर करूँ मैं कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, हमारी कितनी रोज़ी निकली हमें नहीं पता, यह पता है किसको पता है? नहीं, तो हमारी अक्ल क्या कहता है कि हम रोज़ी की तलाश में लगे ना, जितना भी निकाह है अल्लाह ताला ने दे, हमें हमारी मौत का इल्म नहीं पता ना है, तो क्या हम डरते घबराते रहते हैं? नहीं ना, जिंदगी जीते कि नहीं जीते, ये यकीन है ना कि एक दिन मौत आ, और ज़िंदगी हम जीते। ऐसे ही हमारे अमल को अल्लाह ताला ने लिखवा दिया, लेकिन हमें नहीं पता कि वो अमल क्या लिखा गया, इसलिए हम पाबंद हैं शरीयत के, शरीयत में हमें क्या कहा गया है ये करो सो वो हमें करना है, इन चीज़ों से बचो सो हमें उससे बचना है। यहाँ ये सवाल खड़ा नहीं करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने मेरे मुकद्दर में लिखा होगा तो मैं नमाज पढ़ूंगा, अल्लाह ताला ने मेरी तकदीर में लिखा होगा तो मैं हज करूंगा। आप पे हज फर्ज हो गया, आप इसकी कोशिश करो, तकदीर का हवाला देकर के गुनाह नहीं कर सकते, तकदीर का हवाला दे करके अपने आप को किसी नेकी से दूर नहीं रख सकते, ये गलती लोग करते हैं और किसी बात का हवाला देते हैं। एक आदमी से कहो कि चलो नमाज पढ़ो, पढ़े रुपया से अल्लाह ताला ने लिखा हुआ, ये जाहिलाना जवाब, कैसे जवाब है जाहिलाना? आपको जैसे आपकी रोज़ी नहीं पता और रोज़ी के लिए पूरी मेहनत करते हो, ऐसे आपको अपने अमल नहीं पता ना, वहाँ तकदीर का हवाला दे करके इस तरह की बातें करना ये जायज़ दुरुस्त नहीं है। आप ऐसे क्यों नहीं कहते कि ठीक है मेरी मेरी रोज़ी में लिखा हुआ है, मेरी तकदीर में लिखा हुआ रोज़ी गवा लूँगा, कहीं ना जाए जॉब करने, कहीं ना करें नौकरी, तो वहाँ तो आप नहीं मानते इस बात को, वहाँ आप यही कहते हो कि जाना पड़ेगा, करना पड़ेगा, हालांकि वो भी नहीं रखा कि कितना कमाओगे। तो ऐसे हमें हमारे अमल नहीं मालूम, हम पाबंद शरीयत के, शरीयत का हम अमल करते रहे, तकदीर का बहाना करके खुद को नेकियों से धूप नहीं किया जा सकता, ये किसी गुनाह में मुबतला नहीं हुआ जा सकता। ऐसे दीनी भाइयों अल्लाह ताला लिखवा देता है कि अंजाम के अतबार से आदमी खुशबख्त होगा या बदबख्त होगा,
शकी होगा या वो सही होगा, यानी अच्छा नसीब वाला होगा या बुरा नसीब वाला होगा, ये भी हमें नहीं पता, ये भी हमें नहीं पता होता है। अभी चारों चीजों में हमारे लिए करने का काम क्या है कि अल्लाह ताला से डरते रहे और शरीयत के मुताबिक इसको हासिल करते रहे, अल्लाह से डरते रहे, शरीयत के मुताबिक इसको खर्च करते रहे। हमारी जिंदगी है अल्लाह ताला से डरते रहे, शरीयत के मुताबिक उसको लगाए रखे, रोजी शरीयत के मुताबिक जाए दायरे में कमाने की कोशिश करते रहे। अगली बात मेरी भाई हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, फवल्लाहि लज़ी ला इलाहा गैरहु, कसम है उसकी जिसके अलावा कोई माबूद नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम खा के कहे, इन अहदकुम ला यअमलु बिअमल अहलिल जन्ना, कि तुम में का कोई आदमी जन्नत में ले जाने वाला अमल कर रहा होता है, कहाँ का बल जो अमल जन्नत में पहुँचा दे, ऐसा अमल कर रहा होता है, फयअमलु बिअमलिहा हत्ता मा यकूनु बैनहु व बैनहा इल्ला ज़िराउन, यहाँ तक कि उसके और जन्नत के दरमियान एक हाथ का फासला रह जाता है, सिर्फ एक हाथ का फासला रह जाता है, यानी कुर्बत बता रहे कि जन्नत के कितने करीब ही हो जाता है बाबा, जन्नती अमल अंजाम दे रहा होता है और कितने करीब पहुंच जाता है, फ़ैस फिर अलैहि किताब फयअमलु बिअमल अहलिन्ना फयदखुलुहा, लेकिन फिर वो ऐसा अमल कर बैठता है कि उसके बाद वो जहन्नम में चला जाता है। इस हदीस से हमें क्या पता चला कि हमें डरते रहना चाहिए, हम नेकी का काम करते रहे, अल्लाह से दुआएं मांगते रहे और जहन्नम से बचने की दुआएं मांगते रहे, अल्लाह का खौफ हमारे दिल में होना चाहिए कि अल्लाह ताला हमें अगर न बचाए तो हम कोई ऐसा गुनाह कर बैठेंगे कि उसके नतीजे में हम कहाँ पहुँच जाएंगे, जहन्नम में चले, और कोई नहीं रोक सकता अल्लाह ताला, कोई नहीं रोक सकता। इस हदीस से हमारे दिल में खौफ है, ऐसे दीदी भाई हो, आगे अल्लाह ने अपने फरमाया, وَإِنَّ أَحَدَكُمْ لَيَعْمَلُ بِعَمَلِ أَهْلِ النَّارِ, कि तुम में का कोई आदमी ऐसे अमल अंजाम दे रहा होता है जो जहन्नम में ले जाए, हत्ता मा यकूनु बैनहु व बैनहा इल्ला ज़िराउन, यहाँ तक कि उसके और जहन्नम के दरमियान सिर्फ एक हाथ का फासला रहे, फयसबिहु अलैहि किताब, लेकिन उस पर किताब सबकत कर जाती है, फयअमलु बिअमल अहलि जन्नत फयदखुलुहा, उसके बाद वो ऐसा अमल करता है कि वो अमल उसे जन्नत में दाखिला दे देता है। इस टुकड़े से क्या मालूम हुआ कि अगर हमारी अब तक की जिंदगी गुनाहों भरी गुजरी है, हमारी अब तक की जिंदगी गुनाहों में लखपत गुजरी है, तो भी हमें मायूस नहीं होगा, हम नेकी की राह की तरफ लाएं, नेकी करें, हमारी वो नेकी हमें जन्नत दिला सकती है। ये जो दो बातें हैं तो कुरान मजीद में कई जगह अलग अलग अंदाज में इसको शॉर्ट में कहा जाता है तरजीब और तरहीब, यह कहा जाता है तरजीब तरहीब, तरजीब का मतलब रहमत दिलाना, शौक दिलाना, अल्लाह की रहमत का यकीन होना, और तरहीब का मतलब डराना, डर पैदा करना, खौफ पैदा करना, और अल्लाह की गिरफ्त का डर दिल के अंदर उठाना, ये तरहीब, ये दोनों चीज़ ज़रूरी है। हमारे दिल में एक ही वक्त में अल्लाह का खौफ भी हो और अल्लाह से उम्मीद भी हो, दोनों होना चाहिए, बैलेंस बिगड़ेगा हम सिराते मुस्तकीम से हट जाएंगे, अगर उम्मीद ही उम्मीद हट जाए और खौफ निकल जाए तो आदमी गुनाह पर गुनाह करता जाएगा और कहेगा अल्लाह जन्नत देगा, अल्लाह गफूर है, अल्लाह रहीम है, ऐसे तो बुरा लोग मिलते कि नहीं मिलते, समाज में पाए जाते कि नहीं पाए, जो अल्लाह के रहमत का हवाला देकर बुरा अपर बना दिया जा रहा है। इसके बरखिलाफ एक आदमी जिसके दिल में सिर्फ खौफ ही भर जा रहा है, वो अल्लाह ताला से मायूस भी हो सकता है, एक ऐसी पोजीशन पहुंच जाए कि सोचे मेरे तो इतना गुनाह कर रखा है कि अब क्या फायदा, अब जैसे जिंदगी गुजार रही, तो ये भी नहीं होना चाहिए, बल्कि चाहे जितनी गुनाह की जिंदगी है पलटना चाहते हो तो अल्लाह के रहमत की आप, और चाहे जितनी नेकियों वाली भरी जिंदगी, नेकियों नेकियों की ही जिंदगी है,
ये धोखा नहीं आना चाहिए कि अब तो मैं जन्नती हो गया और अब मुझे अल्लाह अल्लाह के पनाह की जरूरत नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। भाई तो अल्लाह का खौफ भी हो और अल्लाह से नफरत भी। जो बातें बताई गई अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दीन भाइयों आज चूँकि पहले हदीस का ज़्यादा वक्त नहीं लगा, ये यानी आज जो हदीस पढ़ाई पढ़ाई गई हदीस नंबर 3 में ज़्यादा वक्त नहीं लगा, हदीस नंबर 4 भी मुकम्मल हो गई, इसलिए हम लोग हदीस नंबर 5 कर करके इंशाल्लाह बाद में मुकम्मल करेंगे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रावी हदीस है, हदीस इस तरह से है, الحمد لله من أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. یہ حدیث صحیح بخاری میں صحیح مسلم میں بھی ہے اور ایک روایت ہے من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ جس نے ہمارے معاملے میں नई चीज़ ईजाद की तो वो रिजेक्ट है, वो चीज़ मरदूद है। इस हदीस की को रिवायत करने वाली आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन है, किसकी बेटी, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला, और क्या जाते हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा, हम सब की माँ उम्मुल मोमिनीन। इन्होंने अपना अपनी कुन्नियत रखी थी उम्मे अब्दुल्ला, क्या कुन्नियत रखी थी उम्मे अब्दुल्ला, तो क्या आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कोई औलाद थी, कोई औलाद नहीं, ना कोई बेटा ना कोई बेबी, लेकिन फिर भी क्या कहती थी हमने आपको उम्मे अब्दुल्ला। तो इससे क्या पता चला कि कुन्नियत बग़ैर बच्चों की भी रखी जा सकती है, कोई बेटा बेटी नहीं, यानी एक एक हमारा लड़का भी रखना चाहता है खुद को वो अबू अब्दुल्ला कहना चाहता है तो वो कह सकता है, उसमें कोई हरज की बात नहीं है। ये अरबों के यहाँ नाम लेने, किसी का नाम लेना ये बहुत बाद में होता था, उसके एक तरह से भी ताज़ीम होती थी कि नाम ना लिया जाए, अबू अब्दुल्ला अबू तलहा या कुछ और पे ऐसे उनपे अब्दुल्ला, तो कुन्नियत से पुकार, किसे पुकारते थे कुन्नियत से, नाम भी लिया जा सकता है जायज़ है, इसमें हरज की बात नहीं, लेकिन इससे एक वक़ार, एक जो उनका उनकी अजमत है कि उनका मकाम, इसका बड़ा ख्याल दिया है। जैसे हमारे यहाँ भी इसकी बहुत सारी शक्लें पाई जाते हैं, यही है कि हम जिसकी बड़ी इज्जत करते हैं उसको नाम लेकर नहीं पुकार, उसको नाम लेकर के नहीं पुकार, उस्ताद को नाम लेके नहीं पुकारना तो पुकारते हैं जहाँ अदब है, जहाँ एहतराम, हाँ जहाँ इक्वालिटी के नाम पर आज़ादी के नाम पर इन कदरों को मिटाया जा रहा है वह तो सब खत्म, सब खत्म है। टीचर और उस्ताद के दरमियान हर फर्क को मिटा करके एकदम दोस्त बना दिया गया, तो वहाँ तरबियत उस अंदाज की नहीं हुआ। ऐसे ही मियाँ बीवी है, मियाँ बीवी भी शोहर का दर्जा अल्लाह ताला ने गलत रखा है बीवी से, तो वहाँ भी बिल्कुल बहुत अदब है, एहतराम है, हुकूक की अदायगी है, सारी चीज़ें हैं, लेकिन इस तरह से कि न शोहर बीवी का एहराम करे और मतलब उसकी इज्जत करे उसकी तकलीफ करे, और न शोहर बीवी के, न बीवी शोहर की दोस्ती के नाम आए, सारे अदब मिटा दिया जाए और इज्जत वक़ार उन चीज़ों का ख्याल रखा जाए, ये इस्लामी आदाब में नहीं आता, ये नई गलतियाँ मेरी सारी चीज़ें हैं, इससे बहुत सारे सारा वाली कॉपिंग है, लेकिन इस्लाम में ये सब नहीं है, इस्लाम में बड़ा लिहाज है। याद करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अपने बड़े के लिए कदर ना करे वो हमें से नहीं, हमें से नहीं, जो अपने बड़े के कदर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको दीन बताया कि अपने बड़ों की तौदीन करो, बड़े किस हिसाब से, उम्र में बड़े हैं, बड़े किस अतबार से, इल्म में बढ़े हैं, किसी खास फजीलत में बढ़े तो उनकी तौदीन होनी चाहिए, उनकी तकरीम होनी चाहिए, ये नहीं कि इक्वलिटी के नाम पर सबको बराबर कर दिया, हमें जो लोग उम्र में बढ़े हैं तो छोटों की जिम्मेदारी है कि अपने बुजुर्गों का एहतराम करें, और एहतराम दिखना चाहिए, वो दिखना चाहिए, यानी एक 60 साल 70 साल के बुजुर्ग हमारे बीच में है
और हम अगर उनसे कम है, गर्चे हम कई दानियों से उनसे बड़े भी हैं, लेकिन सिर्फ इस वजह से उनकी तकरीब करो, इस वजह से उनका एहतराम करो, उसे तो बड़े हमसे बड़े इतना काफ़ी है। इस वजह से उसे बड़ी मोहब्बत से पेश आओ, इस वजह से उनको थोड़ा खसूसी दर्जा दो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम ट्रेन में बैठे हुए हैं और एक यानी हम नौजवान बैठे हुए हैं और एक बुजुर्ग आदमी आ जाए तो हम उसे क्या लेना देना। हम मुसलमान इसलिए हमें लेना देना है, हम मुसलमान इसलिए हम इसकी तकरीब करेंगे, हम उठ जाएंगे अगर हमारे हमारे से कोई बुजुर्ग नहीं है, हम उसको सीट दे देंगे कि बैठे। तो इस्लाम में बहुत सारे आदाब, बहुत सारी अखलाकी बातें हैं जो नए कल्चर में नए तहजीब में सबको मिटाया जाए और इक्वलिटी के नाम पर या आज़ादी के नाम पर ये सारी अदें ख़त्म की जा रही है, जो एक आयतरी बात है। इस हदीस में एक लफ्ज़ आया मन अहदसा, इसका क्या मतलब होता है, इसके हवाले से शारी ने लिखा अई औजदा शैअन लम यकुन, कि ऐसी चीज़ ईजाद कर दी जो पहले नहीं थी, जो पहले नहीं थी। हदीस में क्या है, मन अहदसा फी अम्रिना, जिसने हमारे मामले में नई चीज की जाती है। अमरीना से क्या मुराद है, ऐसी दीनीना व शरीयती, कि हमारे दीन में हमारी शरीयत में जिसने कोई नई चीज की जाती, किस में नहीं थी, दीन में और शरीयत। दुनिया में बात नहीं चल रही, आमतौर पर यही मसला समझाओ तो लोग कहते हैं अच्छा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बड़ी थी, निकालो बड़ी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कार थी क्यों बात निकल, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जहाज था प्लेन थे क्यों उड़ते, किस तरह की बातें करने लगते, किस तरह वाली बात करनी है। जिसने दीन में कोई चीज़ नहीं ली जाती, दुनिया तो तब्दील होते रहती है, लेकिन कहाँ निकला ये बात, ये इल्म की कमी की वजह से, इल्म की कमी की वजह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दीन सिखाने आए थे, दीन बताने आए थे। वो दीन के मुताबिक कह रहे थे, जिसने हमारे दीन में कोई नई चीज ईजाद की तो उसका वो अमल मरदूद है, उसका वो अमल मरदूद है जिसने दीन में, क्योंकि दुनिया में तो ईजादात होते रहेंगे, उसमें जो चीज़ें जायज हैं उसका इस्तेमाल करें, उसके हर से बात नहीं। हाँ, लेकिन जहालत की बुनियाद पर लोग यही दलील देते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में घड़ी नहीं थी, घड़ी भी पहनते हो, उस वक्त मोटरसाइकिल नहीं थी, मोटरसाइकिल पे क्यों चलते हो, उस वक्त प्लेन देखते हो तो प्लेन पे क्यों सफ़र करते हो, ये सब ज़्यादा कर रहा है। दीन में कोई नहीं चीज़ ईजाद करेंगे तो उसकी गिरफ्त होगी, क्या फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मालई सबिन, जो उसमें से ना हो, यानी हमने जो दीन पेश किया है उसमें से ना हो, आई मादम यशरअहुल्लाहु रसूलुहु, जिसे अल्लाह और उसके रसूल ने शरीयत ना बताया, दीन के तौर पे ना बताया हुआ, उसमें अगर कोई आदमी कोई नई चीज ईजाद करता हुआ वक्त तो क्या है, मरदूद रिजेक्ट है, वो एक्सेप्ट नहीं किया जाए, रिजेक्ट है। इस हवाले से दीनी भाइयों एक बात याद रखें कि अगर इखलास के साथ पूरे खलूस के साथ अल्लाह ताला की रजा के लिए अगर आदमी दीन समझकर कोई नया काम करता है तो भी वो रिजेक्ट करे, वहाँ ये हवाला ना दिया करे कि इसकी नीयत भी बहुत अच्छी थी। एक वाक़या सुनाता हूँ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा अपने सहाबा को बताया कि हमारा तरीका ये है कि हम पहले ईद अजहा की नमाज़ पढ़ें और ईद की नमाज़ पढ़ने के बाद फिर हम क्या करते हैं, कुर्बानी करते हैं, ये तरीका। एक सहाबी रसूल ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो अपना जानवर ज़बह करके आ गया, यानी ईद की नमाज़ पढ़ने आया हूँ और जानवर मैंने पहले ज़बह कर लिया, बड़ी मशहूर हदीस की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, क्या कहा कि दूसरा जानवर ज़बह, क्या कहा, क्यों कहा दूसरा जानवर ज़बह, क्या नबी, क्या अल्लाह के रसूल के ये सहाबी अल्लाह के अलावा किसी और के लिए उन्होंने ज़बह किया था, किसके लिए ज़बह किया, अल्लाह ताला ही के लिए ज़बह किया था, मुखलिस थे, नीयत अच्छी थी, सच्ची नीयत थी, तभी तो ज़बह किया था, अल्लाह के नबी ने रिजेक्ट नहीं किया, क्योंकि नबी के तरीके ही बता रहे। तो कुछ लोग ये बात करने लगते हैं और ये कहने लगते हैं कि भाई नेकी का काम है अच्छी नीयत से कर रहे हैं, नहीं, नीयत सिर्फ काफ़ी नहीं है, अच्छी नीयत
और साथ ही साथ बिल्कुल वैसा हो, उसी पैटर्न पर हो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया बताया, उससे हटना नहीं। अब हमने अभी ईशा की नमाज पढ़ी, कितने रकात पढ़ी? चार रकात पढ़ी ना। ये चार रकात में हमने क्या किया? अल्लाह की हम बयान की, अल्लाह की बाकी बयान की, अल्लाह के सामने सजदा किया, हमने रुकू किया, अच्छे अच्छे काम ही करिए। लेकिन चार की बजाय अगर नमाज पढ़ ले जाते कोई पढ़ने देगा? पूरी दुनिया में इजाज़त है चार की बजाय ऐसा करीब और पाँच पढ़ लें, छः पढ़ लें, क्यों नहीं पढ़ लें? क्या नेकी का काम नहीं? यही यहाँ अफसोस ये कि यहाँ लोग समझते हैं, वो कहते हैं कि नहीं नबी ने चार से कहा तो पाँच में ऐसे पढ़ सकते हैं। तो वही बात, तो हम अहले हदीस भी यही बात कहते हैं कि नबी ने जो सिखाया, जितना सिखाया, जिस तरह से सिखाया वही दी। इससे हट करके आप बात करोगे तो नबी फरमा गए हैं कि वो क्या है, मरदूद है, रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आप करते हो तो आपका नुकसान है, आपका खसारा है, उसका फ़ायदा कुछ नहीं है। और जब दीन समझ करके करते हो तो बिदात हो जाएगा और फिर आपकी दुनिया और आखिरत दोनों के बाद नुकसान। याद कि ये कहा गया कि अगर एक आदमी ये समझता कि ये दीन है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नहीं बताया, ये मतलब होगा ना, इसका ही मतलब होगा ना, कोई आदमी कोई नया काम कर रहा है दीन समझ करके, तो वह क्या करना चाह रहा कि ये वो अमल है जो अल्लाह के रसूल ने हमें नहीं कर रहा है, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। यानी प्यारे नबी पे इल्ज़ाम लगा रहा है कि उन्होंने हमें नहीं सिखाया, नहीं बताया। दीन जितना था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता अल्यौमा अकमलतु लकुम दीन, तुम्हारा दीन कम्प्लीट कर, मुकम्मल है। मुकम्मल चीज़ से ना तो कुछ दाखिल किया जा सकता है, कुछ दाखिल करोगे तो आए भगवान है। जैसे आप लोग में हमारे हाथ में कितनी उंगलियाँ होनी है? कितनी उंगलियाँ? पाँच। अगर किसी की छः हो जाए तो उसको आयत समझते तो नहीं समझते? आयत समझते हैं ना। या किसी की एक उंगली पड़ जाए उसको आयत समझते कि नहीं समझते? ऐसा ही दीन है, दीन जितना कम्प्लीट है न कुछ हटा सकते हो न कुछ बढ़ा सकते हो, मुकम्मल है। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने फरमाया वमन यबतगी गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन्हु वहुवा फिल आख़िरति मिनल ख़ासिरीन, कि इस्लाम के अलावा कोई दूसरा दीन अगर कोई तलाश करता है, चाहता है इस्लाम छोड़ कर, फलन युक़बल मिन्हु, तो वो उसकी जानिब से कतार कबूल नहीं होगा। दीन समझ करके इस्लाम जो एक दीन एक मजहब है, इससे हट करके अगर आदमी कोई और अमल करता है नेकी के जज्बे से ही जाता है, अल्लाह को आदमी कर रहे ही के लिए क्यों ना करें, फलाई तो वो कबूल नहीं होगा। वो वकील आखिरती और आखिरत में ऐसा आदमी मिनल खासिरीन खसारा उठाने वाले में से हो जाएगा, नुकसान उठाने वाले में से हो जाएगा। क्यों नुकसान उठाने वाले में से हो जाएगा? कि जो असल दीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए थे उससे हट कर वो अमल न पाए, उस पर ही अमल किया जाए तो वही कामयाबी है, उससे हट करके अगर आदमी अमल अंजाम कर देता है तो वो कबूल नहीं होगा। अल्लाह की फजल तौफीक से आज तीन हदीसें पढ़ी गई, अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ताला हमें दीन की बुनियादी वसूली बातें याद आ करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। तब्बल या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।